चलिए आज अनबॉक्स करते हैं A1 की टाइक स्कूटर जो आपके बच्चों के लिए परफेक्ट है। लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड दिस पैकेज। बॉक्स में आता है एक सिंपल स्कूटर जो आप कहीं भी ले जा सकते हो। ये स्कूटर को अनफोल्ड करना बहुत ही आसान। चलो आपको दिखाते हैं। ये एक सिंपल लॉक आता है जिसको ओपन करना है और ये लीवर खींचना है। आपका स्कूटर हो गया अनफोल्ड। फिर इसका हैंडल असेंबल करना है। ये स्कूटर आता है फुल्ली एडजस्टेबल जो आप आपकी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। चलो आपको एडजस्ट करके दिखाते हैं। अब क्योंकि ये A1 कंपनी का स्कूटर है तो इसकी वेट कैपेसिटी आती है 80 to 90 kgs, तो हम भी चला सकते हैं। चलो आपको चला के दिखाते हैं। गाइस चलाने में बहुत स्मूथ है। फटाफट HM साइकिल में लेने आ जाओ।